أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. قُلْ إِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ خَالِصَةً مِّن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اور تحقیق کی تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام واضح دلائل لے کر آئے, پھر تم نے اس کے بعد بچھڑے کو معبود بنا لیا جبکہ تم ظلم کرنے والے تھے. اور یاد کرو اس وقت کو جبکہ ہم نے تم سے عہد و پیمان لیا اور تمہارے اوپر طور پہاڑ کو بلند کر دیا. پکڑو اس چیز کو جو ہم نے تمہیں دی ہے قوت کے ساتھ, اور احکامات کو سنو. انہوں نے کہا ہم نے سن لیا اور ہم نے نہیں مانا. اور ان کے دلوں میں بچھڑے کی محبت ان کے کفر کی وجہ سے رچ بس گئی تھی. آپ کہہ دیجئے کتنی بری ہے وہ چیز جس کا تمہارا ایمان تمہیں حکم دیتا ہے اگر تم اپنے زعم کے مطابق ایمان والے ہو. اے نبی کہہ دیجئے اگر تمہارے لیے آخرت کا گھر اللہ کے نزدیک صرف تمہارے لیے ہے نہ کہ اور لوگوں کے لیے, تو ذرا موت کی تمنا کر کے دکھاؤ اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو. اور وہ ہرگز موت کی تمنا نہ کریں گے, کبھی نہ کریں گے اس گناہ کی وجہ سے, ان اعمال کی وجہ سے جسے انہوں نے آگے بھیج دیا ہے. اور اللہ ظالموں کو خوب جاننے والا ہے. اور ضرور بھی ضرور آپ انہیں پائیں گے زندگی پر لوگوں میں سب سے زیادہ حریص, مشرکین سے بھی زیادہ حریص کرنے والے. ان میں سے ایک تمنا کرتا ہے کہ کاش اسے 1000 سال کی عمر مل جائے اور یہ زندگی بھی اسے اللہ کے عذاب سے روکنے والی نہیں ہے اور اللہ رب العزت ان کے اعمال سے پورا باخبر ہے. یہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 92, 93, 94, 95 اور 96, اور یہ سورۃ البقرہ کا 11th رکوع چل رہا ہے. جیسا کہ اس سے پہلے تذکرہ آ چکا ہے کہ جب بنی اسرائیل کو اللہ رب العزت نے فرعون کے ظلم سے نجات عطا فرمائی اور فرعون اپنے لاہ و لشکر سمیت دریائے نیل میں غرق ہو گیا, تو پھر بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے تقاضا کیا
कि अल्लाह से दुआ कीजिए कि हमें कोई किताब अता करें, कोई शरीयत अता करें, ताकि हम उस किताब के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, दरख्वास्त की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तौरात अता फरमाई। तो फिर उसके बाद वो लंबा चौड़ा वाकया हुआ कि हम कैसे माने कि अल्लाह ताला ने दिया है, अल्लाह हमसे कहें तो मानेंगे। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सारे कबाइल से कुछ लोगों को कोहे तूर पर बुलवाया और फिर अल्लाह ने कहा कि भाई मैं अल्लाह हूँ, मैंने किताब दी है। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह तो सामने है नहीं, पता नहीं किसकी आवाज़, हम अल्लाह को देख लेंगे फिर मानेंगे। तो उनके ऊपर एक सायक़ आसमानी टूट पड़ा और सारे के सारे हलाक व बर्बाद हो गए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि अल्लाह ताला इन्हें हयात दे दीजिए, नहीं तो हम नीचे जा के क्या मुँह दिखाएँगे, ये सारे के सारे अपने कबाइल के सरदार वो असा हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और उन सब को दोबारा ज़िंदगी आता फरमाई। फिर जब नीचे आए और तौरात पेश की गई तो फिर वही इनकार आ गया ना, सबसे इस रूए ज़मीन पर सबसे खबीस तरीन कौम यहूद है। आज जो सूरत हाल चल रही है आपके सामने, उनकी यही सूरत है। चूँकि क़ुरान की तरफ से गुरिबत अलैहिमुद्दिल्लत वलमस्कना, ये कुरान का ऐलान, हमेशा के लिए उनके ऊपर ज़िल्लत और मस्कनत को अल्लाह की तरफ से तारी कर दिया गया कि दर दर मारे जाएंगे, ठुकराए जाएंगे, कभी इन्हें इज़्ज़त नसीब नहीं होगी जब तक दुनिया में आए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इन यहूद को अरब से निकाल करके बाहर कर दिया था, उनकी हुकूमत थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मदीना हिजरत फरमाई तो वहाँ तीन बड़े बड़े कबीले थे उनके, बनू कैनका, बनू नज़ीर, बनू कुरैज़ा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीनों कबाइल से अहद व पैमान किया, मुआहदा किया कि हम तुम्हारा साथ देंगे, तुम हमारा साथ दोगे। अहद व पैमान हो गया, फिर उन यहूदियों ने जंग के मौके पर धोखा दे दिया। अब फिर उसकी सज़ा तो मिलना ही था, उसकी सज़ा भी उनको दी गई, और लेकिन जिला वतन नहीं किया गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको जिला वतन कर दिया, इसलिए उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से बहुत जलते हैं। और फिर उनको दर दर ठोकर खाते रहे, कोई उनकी ज़मीन नहीं। हत्ता कि जब हिटलर की हुकूमत हुई तो उसने 80 लाख यहूदियों का कत्ल करवा दिया, उसको होलोकास्ट में के नाम से जाना जाता है तारीख के अंदर। और अगर आप देखना चाहते हैं कि इसका क्या असर है तो आप अपने फेसबुक पर हैप्पी होलोकास्ट लिख दें, 24 घंटे के अंदर आपका फेसबुक अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाए। जिसको यकीन ना हो वो अभी करके देख लें और कल हमसे मिल जाए इस वक्त। हैप्पी होलोकास्ट सिर्फ आप लिख दीजिए फेसबुक के ऊपर, क्योंकि ये जो फेसबुक हम लोग यूज़ कर रहे हैं, जो व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हैं, ये सब यहूदियों ही का है। जितने प्रोडक्ट्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं उनमें से अक्सर यहूदियों के। बहरकैफ़ वो लंबी चौड़ी दास्तान है। हिटलर ने कुछ लोगों को छोड़ दिया था और ये कहा इसलिए छोड़ रहा हूँ ताकि आने वाले लोग मुझे ज़ालिम न कहें, नहीं तो मुझे ज़ालिम कहेंगे, इन लोगों को भी मरवा देता। इसलिए छोड़ रहा हूँ कि आने वाली नस्ल फैसला करेगी और ये जब इनकी खबासतों को देखेगी तो कहेगी हिटलर ने सही किया था। आज दुनिया देख रही है, ये जिस जहाज़ से इनको हिजरत कर रहे थे उसके ऊपर इन्होंने एक बैनर लगाया हुआ था कि हमारी उम्मीद को महरूम, हमसे महरूम ना करो, सबने हमको दरबदर कर दिया है, खुदा के वास्ते हमारी उम्मीद को और हमारी होप को हमसे महरूम ना करो और हमें ठिकाना और जगह दे दो। तने तनहा फ़िलिस्तीन एक ऐसा मुल्क था जिसने इनको ठिकाना दिया था और इनको रहने की जगह दी थी, अपने घर की तरह इनको बसाया था, रहने के लिए घर दिया और इनको पहनने के लिए कपड़ा दिया था। आज यही हालत है कि वो फ़लस्तीन ने जो गलती की थी वो नहीं करना चाहिए। आज जो सूरत हाल देख रहे हैं, जैसे आप किसी को अपने घर में मेहमान बनाएं और वो आप ही का कत्ल कर दें, आपके बच्चों को मार डालें, आपकी बीवी का कत्ल कर दें, आपके मकान को उठा दें। जिस हॉस्पिटल को अभी इन लोगों ने 2 दिन पहले ढाया है, 800 बच्चे उसके अंदर, 800, वो सारे के सारे छोटे छोटे बच्चे, मासूम बच्चे थे, वो सारे के सारे दुनिया देखने से पहले दुनिया से चले। वहाँ के एक बहुत मशहूर शख्सियत हैं, उनका बच्चा भी बहुत बीमार था, मौत और हयात की कशमकश के अंदर था,
हॉस्पिटल लेकर के गए, डॉक्टर से पूछा कि क्या हाल है। डॉक्टर ने कहा इंशाल्लाह सही हो जाएगा बच्चा, इलाज चल रहा है। उन्होंने कहा ठीक है मैं बाहर से आता हूँ। बाहर वो गए किसी काम से, वापस आए तो उन्होंने ट्वीट किया है कि ना अस्पताल था, ना बच्चा था, ना डॉक्टर था। ऐसे खबीस। तो आप सूरतुल बकरा पढ़ें तो देखें जगह जगह यहूदियों की खबासत का तस्करा है, ऐसे खबीस कौम। इसीलिए अल्लाह ने कुरान में फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू अल्यहूदा वन्नसारा औलिया, ईमान वालों यहूद और नसारा को कभी दोस्त न बनाओ। और यही हुक्म गैर मुस्लिमों का भी है। अब दोस्ती की चार किस्में होती हैं जिसकी तफसील एक घंटा मैंने की है, मौका तो है नहीं वरना आधे घंटे की तफसील में चार आयत की मुझे पाँच आयत की तफसील करना कि कौन सी दोस्ती जायज़ है कौन सी दोस्ती नाजायज़ है। एक है मुआसात, एक है मुआलात, एक है मुआखात, क्या जायज़ है क्या नाजायज़ है, वो सब जा कर के सुन लीजिए चैनल पर, कि हर हफ्ते में मौका नहीं। कल्बी ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए, जायज़ नहीं। अगर आपका किसी के साथ कल्बी ताल्लुक़ है जो शिर्क करता है, जो अल्लाह को नहीं मानता है, जिस अल्लाह ने उसे पैदा किया उसी को नहीं मानता है, आपके लिए जायज़ नहीं है काम करना। आजकल कितने मुसलमान हैं जिनके लंगोटिया यार गैर मुस्लिम, बाकायदा उनके त्यौहारों के मौके पर सबसे पहले हम मुबारकबाद पेश करते हैं, नाजायज़ और हराम। और मसला लिखा हुआ है कि अगर उसको इस्तेहसान के साथ किया, दिल से अच्छा समझते हुए मुबारकबाद पेश की, तो ईमान खारिज हो जाएगा। क्या कर रहे हैं आज हम लोग, ज़रा आप फेसबुक उठा करके देखें कि सोशल मीडिया पर कितनी भरमार हार्दिक शुभकामनाएं से भरी हुई हैं, और फिर भी हम धड़ल्ले से अपने आप को सफ़े अव्वल का मुसलमान कहते हैं। अरे सफ़े अव्वल के मुसलमान तो फ़िलिस्तीन के मुसलमान हैं कि जिनका बच्चा भी टैंक के सामने खड़े होकर नारे तकबीर बुलंद करता है। अभी हमें पता चल जाए कि पुलिस में हमारा नाम आ गया है तो हमारी पैंट गीली हो जाए, यह हमारा ईमान है। तो यहूदियों की खबासत का तस्करा चल रहा है। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब तौरात आता फरमाई, फिर आकर के नीचे इनकार कर दिया। इतने खबीस, अभी मर करके आए हैं, अल्लाह ने ज़िंदा किया है, अल्लाह कह रहा है कि मैंने दिया है, नीचे आते हैं मूसा अलैहिस्सलाम तौरात दे रहे, फिर इनकार कर रहे हैं। तो फिर क्या किया अल्लाह ने, तूर पहाड़ को उनके ऊपर ऐसे मुअल्लक कर दिया, पूरा पहाड़ उठा कर, رفعنا فوقكم الطور لو خذوا ما اتيناكم بقوه واسمعوا, लेते हो कि गिराएं, तब जाकर के तौरात लिया। ऐसी खबीस कौम है, वही अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ولقد جاءكم موسى بالبينات سورة البقرة आयत नंबर 92, और तुम्हारे पास मूसा अलैहि सलाम वाज़ह दलाइल लेकर के आए। क्या वाज़ह दलाइल, पूरी दुनिया ने देखा असा फिरौन के दरबार में अजदहा बनता है और उसके जादूगरों के सारे सांपों को जो जादू के ज़रिए से उन्होंने बनाया था रस्सी को सांप की शक्ल में, सबको खा जाता है। और यद बैज़ा अल्लाह ने आता किया था कि जब अपना हाथ ऐसे बगल से निकालते थे तो चम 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 हाथ करता था, यद बैज़ा। इसी तरीक़े से दरियाए नील के अंदर मौजज़ा देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के लिए अल्लाह ने रास्ते 12 रास्ते बना दिए और सारी कौम निकल गई और फिरौन को उसमें गर्क कर दिया। इन सारे वाज़े दलाइल को देखने के बाद भी इन्होंने क्या किया, बछड़े को माबूद बना लिया। इधर मूसा अलैहिस्सलाम को है तूर पर गए 40 दिन के लिए और इधर क्या किया इन्होंने, बछड़े की पूजा करना। अब देखें कि शिर्क कितनी कितनी कितना बड़ा गुनाह है। आजकल हमारे दिलों के अंदर भी बहुत से कुफ्रियात, बहुत आसानी उसको हम लोग बहुत हल्का समझने लगे। अभी आज देखें जो हालात चल रहे हैं, जो त्यौहार चल रहा है इनका, उसमें मुसलमान औरतें और मुस्लिम, ऐसे मुसलमान कितने हैं कि अपने बच्चों को लेकर के बाकायदा मूर्ति दिखाने के लिए लेकर के जाते हैं। आपको मालूम है कि आप क्या कर रहे हैं, सिर्फ उन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया था और उसमें से बहुत से ऐसे लोग थे कि जो उसको जो है उसके करीब जाकर के पूजा भी नहीं करते लेकिन उसको अच्छा समझते थे। अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ कि इनको कत्ल करो और कत्ल किया गया, ये उसकी सज़ा है। ज़रा सा शिर्क और मूर्ति पूजा और बुत की और बछड़े की मोहब्बत दिल के अंदर आ गई। आज हम क्या कर रहे हैं, अपने बच्चों को ले जा करके हम मूर्ति दिखा रहे हैं तो क्या मूर्ति की मोहब्बत नहीं आएगी उनके दिलों के अंदर? कौन सबब बन रहा है, हम और आप बन रहे हैं? और फिर कहते हैं हम तो मुसलमान हैं, अल्लाह की मदद नहीं आ रही, तो अल्लाह की मदद ऐसे लोगों पर आती है
जो मूर्ति की मोहब्बत अपने दिल के अंदर रखते हैं, अपने बच्चों को ले जा करके मूर्तियाँ दिखाते हैं। शर्म आना चाहिए ऐसे मुसलमानी के ऊपर आप लोगों। मेरी बात देखिए थोड़ा सा कड़वी आप लोगों को लगेगी, लेकिन मुझे माफ़ कीजिएगा चूँकि हालात ही ऐसे चल रहे हैं। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु होते, अभी इस्लामी हुकूमत होती तो कोड़े लगाए जाते, तो बात ही चल रही है, बात भी लोगों से बर्दाश्त नहीं हो रही। यानी हम खुल्लम खुल्ला शिर्क करें वो मंजूर है, लेकिन कोई हमें मना ना करे, ये भी सूरत हाल है। अभी रबीउल अव्वल के मौके पर लोगों ने जो खराफात की हैं, मैंने सिर्फ दो लाइन का एक जुमला फेसबुक पर लिख दिया था, वहाँ पर आप जाकर के देख लीजिए कि कितने मुसलमान सफ़े अव्वल के लोग हैं वहाँ पर जाकर के बाकायदा ये कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब को ऐसा नहीं कहना चाहिए था, यानी कि आप हराम करें और मुफ्ती साहब मना नहीं करें। मेरे पढ़ने का फ़ायदा क्या हुआ? हम आपसे पैसा ले रहे हैं क्या बयान करने का कि हम मना ना करें? हम पैसे वाले मुफ्ती नहीं हैं, आप मना करेंगे तो मैं नहीं आऊँगा, कोई ज़रूरत नहीं, अल्लाह के लिए कर रहा हूँ। आपको ज़रूरत है तो आप सुनिए, अमल कीजिए। अब आप ये चाहें कि हम अपने मौक़िफ़ से हट जाएं, आप खुराफात और मुनकरात करें हम उस पर बोले ना, ये तो नहीं हो सकता मुझसे। कितनी गिरी हुई बात है, आप में से कितने हजरात जानते हैं इस तरह के भी लोग हमारे मुआशरे के अंदर, कि हम शिरकिया काम करें, हम बिदात खुराफात को अंजाम दें, हम खिलाफ़ सुन्नत काम करें, फजूल खर्ची के काम करें, और कोई मुफ्ती अगर उस पर नकीर करे तो हम उसको कहें और सलाह दें कि आपको ऐसा नहीं कहना चाहिए। क्यों नहीं कहना चाहिए? कुरान कहता है इन्नल मुबद्दिरीन कानु इख्वान अश्शयातीन, फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं। जाकर के तुम अल्लाह को मशवरा दो कि अल्लाह को ऐसा नहीं कहना चाहिए। कहाँ पहुँच रहे हो तुम? अक़ल के ऊपर मातम करना चाहिए। किस मुँह से अल्लाह के नबी का सामना करोगे? अल्लाह के सामने तुम्हें हाजिर नहीं होना है, यौम हश्र को तुम भुला चुके हो, कुरान करीम की तालीमात से दूर हो चुके हो। मेरे भाई बहुत हालात ख़राब चल रहे हैं। तो यहूदियों पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सरजनिश की और उन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया। अल्लाह ने उनको हुक्म दिया कि आपस में कत्ल क़िताल, जो उसमें से बचे हुए थे वो जो लोग शरीक थे उनका कत्ल कर दें। बाप ने बेटे को कत्ल किया, बेटे ने बाप को कत्ल किया, इस तरीके से जाकर अल्लाह ने तौबा कबूल फरमाई। लेकिन वो मोहब्बत जो बस गई थी वो अभी भी उनके दिलों में बाकी थी। अगरचे कत्ल व क़िताल हो चुका है लेकिन तौबा भी हो चुकी है, लेकिन वो जो मोहब्बत थी, बुत की मोहब्बत, बछड़े की मोहब्बत, वो दिल के अंदर बाकी थी। तो अब क्या हुआ? जब तौरात दी गई तो तौरात का इनकार किया, और क्या कहा उन्होंने? खुदू मा आतैनाकुम बिकुव्वतिन वस्माउ, अल्लाह ने कहा पकड़ो जो मैंने दिया है कुव्वत के साथ और सुनो। क़ालू समिअना व असैना, उन्होंने कहा हमने सुन लिया लेकिन हमने नहीं माना। समिअना व असैना, सहाबा कहते थे समिअना व अतअना, हमने सुन लिया और हमने मान लिया। ये मोमिनों का जुमला है, और यहूदियों का क्या जुमला है? समिअना व असैना। अब हम खुद सोच लें कि हम यहूदियों की सफ़ में हैं या ईमान वालों की सफ़। कुरान कह रहा है, आज हमारा भी तो यही हाल है, सुनते तो हैं लेकिन कहते हैं वह असैना, नहीं मानेंगे। कर रहे हैं ना भाई, समिअना सुन लेंगे, तफसीर भी सुनेंगे, मुफ्ती साहब की बात भी सुन लेंगे, मानेंगे नहीं। यहूदी भी ये कहते थे, और सहाबा क्या कहते थे? समिअना व अताना, अल्लाह के नबी हमने सुना और हमने आपकी बात को माना, उस पर अमल करेंगे। ये ईमान वालों का जुमला है। व उशरिबू फी कुलूबिहिम अल-अज्ल बिकुफ्रिहिम, ऐसा क्यों हुआ? उनके दिलों के अंदर बछड़े की मोहब्बत रच बस गई थी उनके कुफ्र की वजह से। अल्लाह फरमाता है कुल बिसमा यामुर, वो भी अपने आप को ईमान वाले कहते थे कि हम ईमान वाले। अल्लाह कह रहा है कुल बिसमा यामुरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कितनी बुरी है वो चीज़ जिसका तुम्हारा ईमान तुम्हें हुक्म देता है। कितनी बुरी है कि जो ईमान, जिसको तुम ईमान कहते हो जबकि हकीकतन वो ईमान नहीं है, वो ईमान उसका हुक्म दे रहा है। इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम अपने दाम के मुताबिक, अपने दावे के मुताबिक ईमान वाले हो। कुल इन कानत लकुमुद्दारुल आखिरा, और यहूदी एक चीज़ और ये कहते हैं कि जन्नत में हमारे सिवा और कोई नहीं जाएगा। चुनाचे दूसरी जगह अल्लाह ने फरमाया लन यदखुलल जन्नता इल्ला मन कान हुदन औ नसारा, यहूदी कहते हैं जन्नत में खाली यहूदी जाएंगे और सब लोग जहन्नम में जाएंगे।
नसारा कहते हैं कि जन्नत में खाली नसारा जाएंगे, ईसाई जाएंगे और बकिया सब लोग जहन्नम में जाएंगे। और दूसरी जगह फरमाया लन तमस्सना नार इल्ला अय्याम मादूदात, कहते हैं अगर हम चले भी गए, मान लीजिए इतने गुना गुना कर रहे हैं, शराब वराब पी रहे हैं, क्रिसमस डे मना रहे हैं, चले गए तो बस थोड़े दिन के लिए जाएंगे। क्यों? ईसा अलैहिस्सलाम जो सूली पर चढ़े थे हम लोगों की तरफ से कफ़ारा हो गया, वो थोड़ा सा जहन्नम में हवा हवा खा के चले जाएंगे। ये कहते हैं कुरान कह रहा है लन तमस्सना नार, आग हमें नहीं छुएगी, इल्ला अय्याम मादूदा, मगर थोड़े दिन के लिए बस, उसके बाद हम लोग जहन्नम में जन्नत में चले जाएंगे। ये उनके दावे थे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कह रहे हैं कि दावा तो बड़े लंबे चौड़े कर रहे हो, दावा तो बड़ा लंबा चौड़ा कर रहे हो, दावे की दलील भी तो दो। जैसे हम लंबे चौड़े दावे करते हैं कि हम नबी के नबी, हमारे दलील तो दो। नबी से मोहब्बत करते हो तो सुन्नत पर कितना अमल करते हो, दलील तो दो। अल्लाह कह रहा है क्या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़रा इनके दावे की चेकिंग कीजिए। कैसी चेकिंग करें? एक फार्मूला दिया और वो फार्मूले में सब फेल हो गए। कहा قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين, اے نبی کہہ دیجئے اگر تمہارے لیے ہی ہے آخرت کی زندگی, آخرت کا مکان اللہ کے نزدیک صرف تمہارے لیے ہے, نہ کہ اور لوگوں کے لیے, تو موت کی تمنا کرو. تب تو بہت اچھی بات ہے بھائی, جنت تمہارے لیے, اللہ کی رحمتیں تمہارے لیے, تب کیا کرو, جلدی سے اللہ سے دعا کرو اللہ ہمیں موت آ جائے تاکہ جلدی سے تم جنت میں چلے جاؤ. فتمنوا الموت ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. لیکن انہیں معلوم تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی برحق ہیں, قرآن برحق کتاب ہے, جس دعوت کو لے کر کے آئے ہیں وہ برحق ہے. قرآن کریم میں ان کی بشارت عیسیٰ علیہ السلام نے دی ہے, توریت کے اندر دی ہے, انجیل کے اندر دی ہے, سب جانتے تھے, لیکن چودراہٹ ختم ہو جائے گی, بس اس وجہ سے ایمان نہیں لاتے تھے. تو کہا اللہ کے نبی کی طرف سے یہ بات ہے, اگر ہم موت کی تمنا کریں گے کہیں پھر نہ مر جائیں جیسے وہ لوگ مر گئے تھے. موت کی تمنا نہیں کی, سب بھاگ گئے لیکن ایمان نہیں لائے, ایمان نہیں لائے, نہیں تمنا کی. وَلَنْ يَتَمَنَّوْا, اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے وَلَنْ يَتَمَنَّوْا ابدا, ہرگز ہرگز وہ موت کی تمنا نہیں کریں گے, کبھی نہیں کریں گے. ابدا مطلب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, کبھی بھی نہیں کریں گے, وہ مر جائیں گے لیکن نہیں کریں گے. بما قدمت ایدیہم, کیوں؟ اس لیے کہ وہ جان رہے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں, ہم جو گناہ کے کام کر رہے ہیں. لیکن ایک وجہ یہ ہوتی ہے کیسے بند کر دیں یار, اتنے دنوں سے کر رہے ہیں تو کیسے بند کریں. یہ شیطان بیچ میں آتا ہے, اور اتنا بڑا یہ سبب بنتا ہے کہ انسان ہدایت سے محروم ہو جاتا ہے اور اسی حالت میں دنیا سے چلا جاتا ہے. کیسے بند کریں, ناک کٹ جائے گی. اللہ کے سامنے جو ناک کٹے گی جہاں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک سارے انبیاء ہوں گے, سارے صحابہ ہوں گے, پھر کیا حال ہوگا بھائی؟ وہاں کی ذلت سے بہتر یہاں کی ذلت. یہاں کی ذلت تو تھوڑے دن کے لیے ہے, اور پھر اللہ رب العزت کے ہاں جب توبہ مل جائے گی تو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی آپ کے لیے. اس لیے سچی پکی اللہ سے ہم توبہ کر لیں, کبھی کوئی سبب ہمارے لیے رکاوٹ نہ بن جائے. واللہ علیم بالظالمین, اور اللہ ظالموں سے باخبر ہے. اور یہ موت کی تم ارے زندگی کے اتنے حریص ہیں مشرکین سے زیادہ کہ اللہ فرماتا ہے یود احدہم لو یعمر الف سنہ, ان میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ 1000 سال کی زندگی مل جائے, 1000 سال کی زندگی کی تمنا کرتے ہیں. وما ہوا بمزحزحہ من العذاب ان یعمر, اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ اگر انہیں 1000 سال کی بھی زندگی دے دی جائے پھر بھی یہ زندگی انہیں عذاب, اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتی. واللہ بصیر بما یعملون, اور اللہ رب العزت ان کے اعمال سے باخبر ہے.